आई थिंक हर स्टूडेंट की लाइफ में एक पॉइंट आता है जब एक आप ब्रेकडाउन स्टेज पे पहुंच जाते हो, जब सब कुछ कलेक्ट हो गया, ये है कि अरे चारों टाइप ऑफ ड्रॉइंग्स प्रैक्टिस करनी है, कुछ भी ड्रॉइंग उठ के आ सकती है, फिर है कि पूरी मैच करनी है, अभी तो मेरे से दो तीन क्वेश्चन मॉक टेस्ट में भी नहीं हुए, ये बहुत डर लगता है, एप्टीट्यूड का सारा कवर नहीं हुआ, तो उस टाइम भी एक रोड मैप बनाओ, बैठो स्ट्रेस को लोअर डाउन करो, एक रोड मैप बनाओ कि इतने दिन में मुझे इतना करना है, तो आज के दिन मुझे कितना कंप्लीट करना है, और उस पर लगो, स्मार्ट वर्क और हार्ड वर्क का एक कॉम्बिनेशन बैठाओ, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। Hi guys, welcome and welcome back to Sketch School of Art and Creativity. So this video is actually the episode 2 video of the conversation with Jay Biak toppers from SSAC. So in the last video, which was the episode 1, we talked about that, you know, how much time is required for the preparation of Jay Biak, which is a very important question which you all should understand so that you can set your targets. Okay, you can start with setting your target. And second, that why online coaching is better than offline coaching for the preparation of architecture entrance examinations, right? So these are the two things we discussed in the last video. Now in this video, we are going to discuss that how they prepared for the Jay Biak examination so that they managed to bring 99 percentile plus. All the students which you see in this video have scored 99 percentile plus, and I think there are 6 students, so 5 of them have got into SPA and 1 student is in NIT Nagpur. So huge achievement, guys, everybody has got into their dream colleges through JOSA counseling. Everybody has got above 99 percentile. How did they manage to do that? How did they prepare for the aptitude part, for the drawing part, for the J mathematics part? They are going to explain you that. Also, we are going to talk about that what challenges did they face while their preparation. So if you listen to this video, you will understand that okay, these are the things that we are going to do in our preparation, these are the things that we are not going to do in our preparation. So learn that, understand that, learn from their mistakes, learn from what they did right, and that will, you know, higher your chances to become the next Jay Biak topper. Alright, so video is already a little bit long, but you should listen to the entire video because it will utterly help you so much. Okay, and in the next episode, which is episode 3, we're going to talk about a very important thing, which is the exam day experience. It is also one of the most important things because a lot of students prepare very well, but on the exam day, they mess up. So what are the do's and what are the don'ts? It is coming in the episode 3 very, very soon. So stay tuned in the video. Now let us jump into the video and listen to the entire video very, very carefully. Chalo, next thing we're going to talk about. Now we've already discussed two things. One, how much time it takes, and plus online is में कोई दिक्कत है या फिर आप कर सकते हो या नहीं कर सकते, तो तुम लोग लाइव एग्जांपल हो। अगर ऑनलाइन में नहीं कर सकते तो कोई नहीं कर पाता, बट तुम सबने यहाँ पे करके दिखाया है, सो रियली प्राउड ऑफ ऑल ऑफ यू। अब हम लोग थोड़ा सा प्रिपरेशन के बारे में बात करते हैं, सबसे एक ही आंसर नहीं पूछेंगे वरना बहुत लंबा हो जाएगा, तो जिसको जो भी बोलना है वो अनम्यूट करके बोल सकता है, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे एप्टीट्यूड की, फिर थोड़ी सी ड्राइंग की बात करेंगे, और फिर थोड़ी सी जेई मैथमेटिक्स की बात करेंगे, एकदम थोड़ा थोड़ा, जिसको जो बोलना है, कोई इंपॉर्टेंट इनपुट देना है जूनियर्स के लिए तो आप दे सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एप्टीट्यूड की। पहले ये बता दूं कि एप्टीट्यूड में जो हमारा पढ़ाने का तरीका है, मैं उसके बेसिस पे ही बोल सकती हूँ। एक तो लाइव क्लास के थ्रू हमने टॉपिक्स कवर किया था, सेकेंड तुम्हें ई बुक्स दी गई थी, और लास्टली टेस्ट एंड मॉक टेस्ट। ये 3 स्टेजेस हैं बेसिकली। पहले टॉपिक कवर करो, ई बुक्स आपके पास ऑलरेडी है, टेस्ट मॉक टेस्ट। तो एप्टीट्यूड पार्ट के लिए आपको क्या लगता है कि सबसे ज्यादा इन तीनों में से क्या इंपॉर्टेंट है, कौन सा स्टेज इंपॉर्टेंट है, और एप्टीट्यूड के लिए कितना टाइम लगेगा, कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो काफी इंपॉर्टेंट है और इस पे स्टूडेंट्स को फोकस करना चाहिए फ्रॉम द एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू, इसके बारे में थोड़ा बता दो रिगार्डिंग एप्टीट्यूड प्रिपरेशन, जो भी आपको बताना है। मैम, जैसे कि जेई एग्जाम में 3 पार्ट है, ड्राइंग, मैथमेटिक्स और एप्टीट्यूड। सो मुझे लगता है कि ड्राइंग और मैथमेटिक्स को आपने ज्यादा टाइम देना चाहिए, और एप्टीट्यूड क्योंकि बहुत इजी पार्ट है मैम, क्योंकि वो मतलब एप्टीट्यूड लाइक कोई भी कवर कर सकता है। और रही बात मैम की तीनों स्टेजेस में से कौन सी स्टेज में ज्यादा फोकस करना चाहिए, तो मुझे लगता है कि सिखाने की स्टेज, मतलब जो टीचर सिखा रहे और जो वो ई बुक्स प्रोवाइड कर रहे हैं, उसमें चीजें कवर हो जाती है, पर ज्यादातर मतलब हमें कब समझ में आएगा, जब तक हम मॉक टेस्ट सॉल्व नहीं करेंगे, जब तक हम गलतियां नहीं करेंगे तब तक हमें समझ में नहीं आएगा मैम। क्योंकि मतलब मुझे याद है मैम कि
एक क्वेश्चन होता है ट्रायंगल काउंटिंग का. हम्म, सो मतलब वो मैं बहुत गलत करता था, मुझे वो बिल्कुल नहीं आता था. सो इवेंचुअली प्रैक्टिस करके, मॉक टेस्ट सॉल्व करके, मैंने वो क्वेश्चन एकदम क्लियर कर लिया था मैम. और इवेंचुअली जेई फर्स्ट अटेम्प्ट में वो क्वेश्चन आ भी गया था मैम, कि काउंट द नंबर ऑफ ट्राइंगल्स, और वो मैंने सही कर लिया था उसके यूज से. जितना आप मॉक टेस्ट पे फोकस करोगे, जितना आप प्रैक्टिस पे फोकस करोगे, वैसे तो टीचर्स सब कवर करा करा के ही लेंगे मैम, क्योंकि टीचर्स तो कोई बाकी नहीं छोड़ेंगे. बाकी हमारी तरफ से हम कितना इनपुट उसमें डालते हैं, और जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करते हैं उतना हमें एग्जाम में इजी लगता है मैम वो करना. मेरे अकॉर्डिंग एप्टीट्यूड में जो 3 स्टेजेस आपने बताई कि पहले हम टीचर से पढ़ते हैं, फिर हम खुद पढ़ते हैं, और फिर हम मॉक टेस्ट देते हैं, मेरे अकॉर्डिंग हमें फर्स्ट के बाद थर्ड करना चाहिए। हम टीचर से सीखें, सीखो, उसके बाद आप खुद करो, फिर आप गलतियां करोगे, और फिर आप उन गलतियों को दोबारा चेक करो बाय स्टडिंग द ई बुक्स जो आपको प्रोवाइड की है। तो उसमें क्या है ना, जब हम गलती करते हैं तो हमारे दिमाग में वो सेट हो जाती है, मेरे हो जाती थी चीज, तो मुझे ऐसा लगता था कि यहाँ गलती की है, यहाँ दोबारा गलती नहीं करनी है। और एप्टीट्यूड ऐसी चीज है, आप सारा एक साथ याद करने की कोशिश करोगे, वो पॉसिबल नहीं है। तो मेरे अकॉर्डिंग जब हम गलती करते हैं, हम मिस्टेक करते हैं किसी चीज के लिए, तभी हम उस चीज को बेटर समझ पाते हैं। एंड सेकेंडली, एप्टीट्यूड ऐसा नहीं है आप एक बार बैठोगे, आप सारा पढ़ लोगे और फिर सारा हो जाएगा, ऐसा नहीं है। एप्टीट्यूड रोज थोड़ा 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 कंसिस्टेंटली आप पढ़ोगे तो याद हो जाएगा। अगर उसको एक ही बार में रटने की कोशिश करोगे, फिर तुम रख दोगे बुक की, नहीं यार ये तो नहीं होता, ये तो बहुत ज्यादा है। स्पेसिफिक एटीट्यूड के बारे में बात किया जाए तो मैंने क्या किया था ना, उसे 3 पार्ट्स में डिवाइड कर दिया था. सबसे पहला है अंडरस्टैंडिंग. कुछ कुछ एटीट्यूड में टॉपिक्स जिससे आप सिर्फ आप समझ सकते हो, जैसे सन पाथ डायग्राम है, या इजिप्शियन आर्किटेक्चर है, या ग्रीक आर्किटेक्चर, इसे सिर्फ आप समझ सकते हो. तो वो हो गया अंडरस्टैंडिंग. एक था अंडरस्टैंडिंग, और दूसरा था लॉजिकल, लाइक रीजनिंग. वो सब लॉजिकल में आता है, जितने भी रीजनिंग होते हैं, काउंटिंग, ट्राइंगल्स, परस्पेक्टिव रीजनिंग. एंड तीसरा है मगअप, कुछ चीजें याद रखने वाली होती है. मैंने क्या किया था, अंडरस्टैंडिंग जो बेस थी और जो लॉजिकल बेस थी पहले पहले कर लिया, और लास्ट लगभग 1 month में मैंने मगअप वाला काम किया था. आई थिंक इंटरेस्ट लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, और आई थिंक नोट्स एप्टीट्यूड के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पेशली आर्किटेक्चर के लिए। ऑनलाइन बहुत नोट्स नहीं है, कोई रिसोर्सेस नहीं है, तो इसलिए मैंने भी ना सबसे पहले हर बच्चा सर्च करता है जिसको आर्किटेक्चर करनी है, जेई भी आर कोचिंग। तो आप बेसिकली ना मेरी बहन के कॉलेज में आप जूनियर हो, अच्छा, तो देखा और बोला नहीं तू श्रुति है, इससे पढ़ ले, हाँ तू पढ़ ले, ट्रस्ट कर सकती है। तो फिर इसलिए मैंने एनरोल किया, फिर सब कंटिन्यू हुआ। तो उसके बाद बेसिकली मैंने नोट्स देखे। अब एसएससी के ना नोट्स बहुत स्ट्रक्चर्ड है, बहुत मेहनत से बनाया हुआ, पता चलता है, और जो जो एग्जाम में आया हुआ है वो उनमें मेंशन होगा। एक बार मेरे साथ भी ऐसा हुआ था, मैं एक मॉक टेस्ट सॉल्व कर रही थी, एक प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व कर रही थी, उसमें ना एक क्वेश्चन था, मैंने बोला सर को, सर ये तो नोट्स में नहीं है, सर मैं ये क्या बात है सर, आप पढ़ाते तो मुझे आता, बट वो फिर मैं चेक रीचेक करने को सर ने बोला वो नोट्स में था। तो एंड ऑफ द डे ना आपको नोट्स सारे अगर आप अच्छे से कर लोगे तो आप 90% ऑफ क्वेश्चंस एप्टीट्यूड में कर लोगे, 2D 3D हटा के। 2D 3D तो आपके एबिलिटी पे बेस्ड है, उसकी तो प्रैक्टिस ही करनी है। तो मॉक टेस्ट ऑब्वियसली सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज वो ही आपको प्रैक्टिस करवाता है। और मैं क्या करती थी, जितने भी मॉक टेस्ट आप लोग देते थे, बहुत सारे देते थे, और मैं वो सब करते रहती थी। जैसे मैं नया मॉक टेस्ट कर रही हूँ, उसमें जो मुझे नई इन्फॉर्मेशन मिली लिख ली, उसको ऑन द स्पॉट विजुअलाइज कर लिया। प्लस आपको ये इंटरेस्ट होना चाहिए कि कौन सी बिल्डिंग किस आर्किटेक्ट ने बनाई है, उसने क्या स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर यूज किया, ये इंटरेस्ट ही होना चाहिए। तो वो डेली डेली पढ़ते रहो। मैंने तो न्यूज चैनल्स में भी सब्सक्राइब किया था ताकि वो अपडेट्स भेजते रहे। तो हर चीज से रिसोर्सेज पढ़ते पढ़ते ना आपको इनफ नॉलेज मिल जाती है। स्नेहा ने जो बोला, थैंक यू स्नेहा मेंशन करने के लिए कि हाँ हमने जो ई बुक है वो बहुत मेहनत से बनाया है, वो सच है। प्लस जो मॉक टेस्ट है वो और ज्यादा मेहनत से बनाया है, बिकॉज एंड के टाइम पे बहुत सारे मॉक टेस्ट थे, क्योंकि यही होता है। देखो हम ये चाहते थे कि जितने सिमिलर टॉपिक्स हम क्वेश्चन डालें, तो देखो अगर एक टॉपिक है उससे बहुत ज्यादा क्वेश्चन तो बन नहीं सकते, लेकिन अगर आप बहुत सारे मॉक टेस्ट दोगे, 20 मॉक टेस्ट है जो आपने दिए हैं, अब उसमें एक टॉपिक से हर मॉक टेस्ट में दो चार क्वेश्चंस हैं, तो रिपीट होने के चांसेस बन जाते हैं बहुत ज्यादा। तो अगर आपने मॉक टेस्ट दिए हैं, आपको डेफिनेटली अब आंसर्स याद हो जाते हैं, क्योंकि आंसर इंस्टेंट विजिबल होता है। तो यही रीजन है कि क्वेश्चंस प्रोबेबली रिपीट हो जाते हैं इन द एग्जामिनेशन। और मॉक टेस्ट हम हमेशा हर साल नए बनाते हैं, इस साल भी बनाएंगे, ठीक है, 10 और मॉक टेस्ट। प्लस मुझे
अभी जो मैं एप्टीट्यूड का तुम लोगों को बताती हूँ, एप्टीट्यूड में क्या सीन रहता है, एप्टीट्यूड है ना जो हिस्ट्री ऑफ आर्किटेक्चर टॉपिक है या कोई भी टॉपिक है, वो बहुत बड़े टॉपिक्स हैं, चाहे वो इजिप्शियन आर्किटेक्चर हो चाहे वो ग्रीक हो, वो बहुत ही बड़े टॉपिक्स हैं। तो उसको बेसिकली कट शॉर्ट करके कैसे पढ़ाना है वो लाइव क्लास में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और एज आर्किटेक्ट्स या फिर किसी ने भी जो आर्किटेक्चर को, जैसे तुम अभी जाओगे ना कॉलेज में तो तुम पढ़ोगे ग्रीक आर्किटेक्चर पढ़ोगे और हिस्ट्री ऑफ आर्किटेक्चर पढ़ोगे, तो तुम सब कुछ पढ़ोगे इन डिटेल, बट तुम्हें फिर भी पता रहेगा कि दीज थिंग्स आर दी मोस्ट इम्पॉर्टेंट, समझ रहे हो। वो कॉलेज में आपको पता होता है कि यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, ये चीजें सबसे इंपॉर्टेंट है फ्रॉम दिस टॉपिक। और हमने क्या किया था क्लासेस में कि जो चीजें हमें पता है दी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है बस उसको पढ़ाया था, बाकी चीजों को छोड़ दिया था। दैट इज वाई द सिलेबस वॉज यू नो बींग एबल टू कम्प्लीट। और प्लस एक होती है दोस्ती जो टीचर्स के साथ होनी चाहिए, वो नहीं होगी तो तुम्हें क्लास में आने का मन नहीं करेगा, प्रेशर फील करोगे तो भी बचोगे क्लास में आने से, तो इसलिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। शायद तुम लोगों ने नोटिस ना किया हो पर सारे टीचर्स को ये इंस्ट्रक्शन होता है कि दोस्ती करके रखना है, बच्चों को डांटना नहीं है, धम धम खाना नहीं है, डराना नहीं है, ताकि वो क्लास में आने से कतराए ना, समझ रहे हो। तो ये चीज एप्टीट्यूड में भी बहुत जरूरी है। बात करते हैं ड्रॉइंग की, ड्रॉइंग की हम शुरू करेंगे दिव्यांशु से। दिव्यांशु, कैसे ड्रॉइंग का इम्प्रूवमेंट किया तुमने? ड्रॉइंग जो थी तुम्हारी फर्स्ट अटेम्प्ट में, शायद तुम्हारे कितने परसेंट आए थे? थोड़े कम आए थे राइट, फिर सेकंड में तुमने उसको और इम्प्रूव करा और काफी बहुत ज्यादा इम्प्रूव कर दिया, तो कैसे तुमने इम्प्रूव करा, क्या क्या चीजें ड्रॉइंग पे फोकस करी, ये इसके बारे में थोड़ा बताओ। एक्चुअली मैं अगर बताऊँ अपना कि मैं स्केचिंग मतलब मैं कर लेता था लेकिन उतनी भी बेहतर नहीं थी कि कोई देख के मतलब तो कुछ तारीफ भी कर पाए, बस हाँ बस एवरेज सा था। तो मैंने क्या किया कि लास्ट के 3 मंथ में मैंने मुझे पता था कि मैं जैसे कि चार टाइप का ड्राइंग आता उसमें, ठीक है, तो फिर मुझे पता था कि मैं सारी चीज तो कवर नहीं कर सकता 2-3 मंथ में, वो पॉसिबल भी नहीं है। तो मैंने ज्यादा टेक्निक्स पे फोकस किया, जो आपने बताया था जितनी भी लाइव क्लासेस में वो टेक्निक्स फॉलो किया, एसिमेट्री डालना है डिजाइन में, कहाँ पे मतलब वो बैकग्राउंड फोरग्राउंड से कैसे खेलना है, कहीं कहीं तो मैं जैसे कि हर जरूरी नहीं कि हर पार्ट को कलर किया जाए, किसी किसी पार्ट को ब्लैंक ही छोड़ दिया जाए तो वो एक अपना अलग से फोकस जनरेट कर लेता है। तो मैंने लास्ट के 2-3 मंथ में जितने भी आपने वो क्या कहते हैं वर्कबुक दिया था पोर्ट्रेट वाले, मैंने वो टेक्निक्स के साथ फॉलो करना शुरू किया, फिर वो धीरे धीरे अपलोड करते गया, आपने करेक्शन बताते गया, मैंने धीरे से उसे इम्प्रूव करते गया। और मुझे लगभग मैं एक दिन में ना 2 ड्राइंग करता था, एक करता था क्या कहते हैं वो पर्सपेक्टिव करता था और एक करता था पोर्ट्रेट करता था। मैंने एक डे में यही किया, इसके बाद फिर मैंने एक 1.5 महीने दूसरे टॉपिक पे प्रैक्टिस किया, लेकिन साइड बाय साइड कभी कभी मैंने मिक्स भी करते रहा। तो वैसे 2-3 महीने किया तो मेरे काफी इम्प्रूव हो गया। वो क्या होता है ड्राइंग करते करते कुछ चीज तो याद ही रह जाती है, वो एग्जाम टाइम इतना सोचना नहीं पड़ता है, इतना प्रेशर होता है, टाइम कम होता है, क्रिएटिविटी लाना बहुत मुश्किल है उस टाइम पे। तो मैंने इतना इतना बना लिया था 2D 3D जो ड्राइंग था और पोर्ट्रेट, तो बहुत सी चीजें मेरे माइंड में छप गई थी, ऐसे करूंगा तो ज्यादा एस्थेटिक लगेगा, अच्छा दिखेगा। तो मैंने बस जो मैंने बनाया था ड्रॉइंग उसी को जाके मैंने बना दिया, थोड़ा इम्प्रोवाइजेशन किया समय एज पर द क्वेश्चन रिक्वायरमेंट, बस वो सेट हो गया, कुछ क्रिएटिविटी नहीं किया वहाँ पे, क्योंकि टाइम ही नहीं होता, क्रिएटिविटी कहाँ से आएगा। अगर आपकी टेक्निक गलत है तो आपकी ड्रॉइंग गलत ही बनेगी एग्जाम में। टेक्निक पहले सीखो बेसिक, उसको प्रैक्टिस करो, उसके बाद इतना प्रैक्टिस करो कि वही सेम चीज एग्जाम में बना के आओ, बस यही चीज है ड्रॉइंग के लिए, इस ज्यादा कुछ आगे है ही नहीं। मैम जैसे मेरा एक्सपीरियंस है कि मेरी एक दोस्त है और उसका ना क्या था, उसकी ड्राइंग बिल्कुल अच्छी नहीं थी लेकिन उसकी परसेंटाइल मुझसे ज्यादा है फर्स्ट अटेम्प्ट में ड्राइंग में। तो मैंने उससे पूछा भाई क्या कर लिया तूने ऐसा, तो उसने बताया कि उसने ना, तो मैं उसकी शीट देखी थी, उसने मुझे बना के दिखाया था कि मैंने ये बनाया था। तो मैंने नोटिस किया कि स्किल होना इम्पोर्टेंट नहीं है, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है कि भाई अगर ड्राइंग अच्छी नहीं है तो एग्जाम ही अच्छा नहीं जाएगा, ड्राइंग पार्ट अच्छा नहीं जाएगा, ऐसा नहीं है। जो जो भी आपका ग्रेड कर रहा है जेई में वो ये नहीं देखता कि आपने शेडिंग कितनी अच्छी, मतलब शेडिंग ऑब्वियसली मैटर की थी लेकिन ये नहीं देखता आपके स्ट्रोक्स कितने अच्छे गए हैं, वो ये ज्यादा देखेंगे कि आपने प्रोपोर्शन कितना अच्छा रखा है फेस का। वो आप ट्रिक्स से बताते थे सबको, आप
ट्रिक से बताते थे, एक सर्कल बनवाया फिर उससे पार्ट्स ज्वाइन करवाए, वो रिपीटेडली करवाना ताकि वो याद हो जाए। तो वही आप एग्जाम में जाके डालोगे, उसमें शेडिंग आप सीखोगे, आप भी सिखाते थे, वही आप डालोगे तो आपकी अच्छी ड्रॉइंग बन जाएगी। और वन उसके लिए पॉइंट पर्सपेक्टिव ड्रॉइंग के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है, ड्रॉइंग के लिए बहुत टाइम चाहिए, सारे टाइप्स ऑफ ड्रॉइंग्स के लिए। एक बार मेरी मनस्विन से भी कॉन्वर्सेशन हुई थी इस बारे में, मैं डिस्कस कर रही थी कि मैं बहुत टेंस्ड हूँ ये वो, तो हमने डिस्कस किया था कि सारे टाइप्स ऑफ ड्रॉइंग्स करनी पड़ेगी हमको, और उसमें यही है कि बार बार करते रहो और आपके लक पे डिपेंडेंट है कि आपकी ड्रॉइंग क्या आती है। हमारी कंपैरेटिवली डेफिनेटली इजियर आई है, हमारी पर्सपेक्टिव नहीं आई थी, तो वो लक पे डिपेंडेंट करता है, बाकी तो प्रैक्टिस ही है। चलो लास्ट हम बात करते हैं जेई मैथमेटिक्स, जो सबसे भयंकर, सबसे खतरनाक और सबसे ही ज्यादा डरावना टॉपिक होता है एग्जामिनेशन में। तो इसके लिए मुझे बताओ किसने सबसे ज्यादा मेहनत करी है जेई मैथमेटिक्स के लिए, और तुम लोग खुद बताओ, क्योंकि मेरा मैथ से दूर दूर तक लेना देना रिश्ता कुछ भी नहीं है, तो इसलिए तुम लोग खुद बताओ कि तुमने क्या किया, कैसे किया और आगे स्टूडेंट्स के लिए क्या टिप्स है। हाँ इशिता से स्टार्ट करते हैं। मैम एक्चुअली मैंने मैथ्स में बिल्कुल मैं जीरो थी स्टार्टिंग में, पिछले साल जब मैंने एग्जाम दिया तो आप गेस करो मेरे कितने परसेंटाइल आए होंगे। 90 से तो ऊपर ही आए होंगे। नहीं नहीं नहीं, 90 के आसपास भी नहीं आए थे मैम, मेरे मैथ्स में परसेंटाइल 2.6 थी। 2.6 जी, 2.6 मतलब मैंने 6 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे और 6 के 6 गलत थे मेरे पिछले साल। फिर उसके बाद क्या हुआ, मैंने इस साल क्या किया, हमें ना मतलब शुरू से ही ये मतलब लोग कहते हैं कि मैथ्स बहुत डिफिकल्ट है, मैथ्स बहुत डिफिकल्ट है। नहीं, जेई बी आर्क में मैथ्स में स्कोर करना इतना डिफिकल्ट नहीं है। कुछ पेट टॉपिक्स तुम्हें पता होने चाहिए कि ये मेन स्कोरिंग टॉपिक्स हैं, इनमें से क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा और उसको छोड़ के मत जाना। अगर तुम्हारे मैथ्स में 40 भी आते हैं आउट ऑफ 100 तो तुम मान लो कि तुम्हारी बहुत अच्छी परसेंटाइल आएगी। ठीक है, मेरी मेरे आई गेस मैथ्स में इस बार मार्क्स 50 के आसपास कुछ बन रहे थे, जिसमें मेरी 99 परसेंटाइल बनी थी। ठीक है, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि उसके आसपास तुम्हारे कहीं पे भी बन जाएंगे। सिंपली तुम्हें मैथमेटिक्स में कुछ चैप्टर्स ऐसे हैं जो नहीं छोड़ने हैं। ठीक है, एक तो ज्योमेट्री, उसको छोड़ दो, उसको मत करो, क्योंकि वो मतलब क्या है ना, वो इतना लेंथी चैप्टर है, इतना डरावना है, वो 5 चैप्टर बहुत लंबे क्वेश्चन है, नहीं होते हैं वहाँ पे, घबराहट हो जाती है कि 10 मिनट लग गए यार इस क्वेश्चन पे, ये हो ही नहीं रहा, सोल्यूशन ही नहीं आ रहा है उसका। एक तो मैथमेटिकल रीजनिंग, ठीक है, वेक्टर्स, 3D, ये चैप्टर्स हैं जो करने हैं, इनको बिल्कुल मत छोड़ के जाना। डिफरेंशिएशन बहुत ही बेसिक सीधा सीधा प्रोसीजर वाला चैप्टर है, इसको छोड़ के नहीं जाना होता है। ठीक है, प्रोबेबिलिटी बहुत ही आसान चैप्टर है, और इनमें से शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं और बहुत ईजी क्वेश्चन आते हैं, ईजी को पकड़ो। ये मत सोचो कि मैंने यार 10 ही क्वेश्चन किए हैं, 10 क्वेश्चन करो लेकिन सही करो, बस इतना ही जरूरी है, क्योंकि मैंने इसी से अपना स्कोर इम्प्रूव किया। मैंने उन्हीं चैप्टर्स को पकड़ा, पुराने पेपर्स की एनालिसिस की मैंने, वहां से मैंने वो टॉपिक्स निकाले, जैसे कि मुझे सर ने भी बताया था, मैंने आपकी वीडियोस भी देखी और भी जगह से सर्च किया, तो उन्हीं टॉपिक्स को करो और बहुत अच्छी परसेंटाइल लेके जाओगे। मैम ये पॉइंट एकदम सही है, मैं बहुत ज्यादा कंफ्यूज थी कि मुझे क्या करना है क्या नहीं करना, सारे तो करना इम्पॉसिबल था, दिसंबर में तो इम्पॉसिबल था। फिर यही बात है कि इशिता ने चार टॉपिक्स बताए हैं मैथ्स के, वो तो करने ही करने होते हैं। प्लस मैंने ना ज्योमेट्री में बहुत मेहनत की थी, ज्योमेट्री बहुत लेंदी है, आई एग्री बहुत मेहनत, अगर आपने शुरू नहीं किया है ना 2 महीने पहले तो मत करना, बिल्कुल पागल हो जाओगे। बट मैंने पर्सनली बहुत मेहनत की थी, क्योंकि ज्योमेट्री में ना मैंने देखते गए तो 5-6 क्वेश्चन एक साल में बन रहे थे, तो उसका मेरे को ना ग्रेड आ गया कि अच्छा ये कर ली तो 5-6 हो जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता। ज्योमेट्री में पूरा करके भी जाओगे तो भी 2-3 ही होंगे अगर आपने बहुत अच्छी कर ली तो, बट स्टिल अगर टाइम है तो कर लो। ये छाटना होता है पिछले प्रीवियस ईयर्स देख के, पेपर्स देखे कि क्या किस टॉपिक से रिपीट हो जा रहे हैं, उस टॉपिक को पकड़ो, नोट्स करो। और ज्यादा से ज्यादा मैंने क्या किया था, मैंने बीटेक और बीआर दोनों के जेई पेपर्स के इस साल के जनवरी अटेम्प्ट और अप्रैल अटेम्प्ट दोनों के हर शिफ्ट के सारे क्वेश्चन किए थे सारे, तो वो करना बहुत इंपॉर्टेंट है। आप क्वेश्चंस करोगे, एग्जाम में बैठोगे, एग्जैक्ट सेम क्वेश्चन उठ के आता है, आपको पता होगा इसमें क्या करना, आप फटाफट करते हो, कि एग्जाम में ना इतना टाइम ही नहीं है कि आप सोचो इसमें सॉल्व कैसे करना है, आपको पता होना चाहिए अच्छा ये ऐसे होगा ऐसे होगा, आप फटाफट करते हो, कैलकुलेशन में इतना टाइम लग जाता है कि वो हो जाता है। और ये बात सही है, 40 मेरे 44 या 40 मार्क्स बने थे तो मेरी 97 आई थी, तो ये सही बात है, इतने पे इतने बन जाता है। तो ये एम रखना है कि कुछ कुछ टॉपिक कर लो लेकिन उनको अच्छा कर लो, उनके सारे क्वेश्चंस हो जाए तो वो मैनेज हो जाता है एग्जाम में। मुझे तो ये लगता है कि मैथ्स में ज्यादातर बच्चों के जेई में कमी आते हैं, तो अगर तुम थोड़े भी अच्छे हो ना मैथ्स में, क्योंकि काफी लोग ना मैथ्स से पहले डर जाते हैं कि
हम तो आज तक अच्छे नहीं थे तो शायद अब क्या ही अच्छा करेंगे, एंट्रेंस है ये तो ऐसा कुछ नहीं है। आप अगर थोड़ा सा भी मेहनत कर लोगे तो आपका एसपीए पक्का हो जाएगा, आपका एनआईटी पक्का हो जाएगा, आपके जेई से कोई भी कॉलेज पक्का हो जाएगा। तो थोड़ी सी मेहनत कर लो, मेरे ख्याल से इम्पॉसिबल तो नहीं ही है मैथ्स के लिए प्रिपरेशन करना, किसी के लिए भी, चाहे वो कैसा भी हो मैथ्स में, इनफैक्ट चाहे वो ड्राइंग में भी कैसा हो। क्योंकि सबसे पहले लोग यही पूछते हैं कि हम इतने अच्छे नहीं है ड्राइंग में, तो फिर हमारा क्या अच्छा नहीं आएगा क्या जेई में? ऐसा कुछ नहीं है। मेरे ख्याल से आर्किटेक्चर एंट्रेंस एग्जाम ना दोनों ही, नाटा भी जेई भी, ऐसा है ही नहीं कि कोई नहीं कर सकता। अगर किसी ने सोच लिया कि हमें करना है और उसको सही गाइडेंस मिल गई तो कोई भी कर सकता है। तो ज्यादातर लोग वही है कि पहले ही डर जाते हैं और उनको गाइडेंस भी सही नहीं रहती, तो इसीलिए मेनली कि नहीं टॉप हो पाता। वरना टॉपर बनना कोई बहुत रॉकेट साइंस नहीं है, स्पेशली इन आर्किटेक्चर एंट्रेंस एग्जामिनेशन। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं चैलेंजेस की। एक चैलेंज सबको बताना है, ठीक है? सब लोग थोड़ा सोच लो, एक चैलेंज ऐसा सोचो कि जो तुम्हें लगा हो कि इस चीज ने मेरे को बहुत परेशान किया है इन माय प्रिपरेशन। अब वो चाहे हो सकता है टाइम मैनेजमेंट होता है काफी लोगों के लिए कि यार बोर्ड भी आ रहा है, काफी बच्चे में, तो मैं सच में बता रही हूँ तुम्हारे ही बैच से बहुत बच्चे फोन करके रोए हैं जो कि टॉपर है अभी, वो यानी बहुत और भी बच्चे जो नहीं आए आज, लेकिन वो फोन करके रोए हैं बोर्ड से पहले कि हमने मतलब अभी तक जो सोचा था कि इतना कर लेंगे इतना नहीं किया है, या अभी तक हमारा ना इतना कंप्लीट ही नहीं हुआ, तो अब हम कैसे करेंगे, बहुत डरे हुए पहले ही। मेरा तो सबसे पहले मैथमेटिक्स एक ऐसा चीज है जो मेरा सबसे मतलब फर्स्ट स्टैंडर्ड से दुश्मन रहा है, क्योंकि मेरी मैथ्स अच्छी नहीं है मैम, अभी भी अच्छी नहीं है और जेई के पहले भी उतनी अच्छी नहीं थी। पर जो भी है मैम, मतलब अभी जैसे इशिता ने बोला कि बहुत मतलब सिलेबस बहुत बड़ा है मैम मैथमेटिक्स का, तो वो मतलब सारे चैप्टर्स करने जाओगे तो कुछ भी नहीं होगा, लास्ट मोमेंट तक बस वैसे ही रह जाएगा। मेरा भी सेम ही हुआ था मैम, मैंने शुरुआत की थी एक चैप्टर से, लाइक वो 3D ज्योमेट्री हो गया, बस शुरुआत की थी और मैंने मैंने बोला था बस अभी हो गया ही, अब तो ये होगा ही नहीं मुझसे, तो फिर मैंने रख दिया मैम वो करने। और फिर जस्ट 15 डेज एग्जाम से पहले एकदम कि अरे मैथमेटिक्स मैंने ड्राइंग कवर कर लिया, एप्टीट्यूड कवर कर लिया, बट मैथमेटिक्स का क्या? सो लाइक सिलेक्टेड चैप्टर्स उठाए थे मैम मैंने, और मैंने सिर्फ मैं बताऊँ मैं आपको, एक वो लॉजिकल रीजनिंग वाला पार्ट है, एक मेट्राइसिस का पार्ट है, और मे बी और एक शायद कोई चैप्टर वेक्टर्स, यस वेक्टर्स का पार्ट है। मैंने ये तीनों चैप्टर सिर्फ ये तीन ही चैप्टर्स किए थे मैम, और उसी के बेसिस पे मैंने एग्जाम दिया था, और फिर उसी और उसमें से ही ज्यादातर क्वेश्चंस आए थे मैम। सो ऐसा है कि अगर आपकी मैथमेटिक्स इतनी अच्छी भी नहीं है सो वैसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मेरी भी नहीं थी अच्छी, अभी भी नहीं है, पर फिर भी एग्जाम ओरिएंटेड अगर आपको पढ़ना है मैथमेटिक्स, तो ट्यूशन में या फिर लेक्चर्स में जो भी टीचर्स है वो सब मैथमेटिक्स से उतना अच्छे से कवर करा के ही लेंगे कि आपका एग्जाम तो क्लियर हो ही जाए। सो मैम एक्चुअली मुझे तीन चीजों में काफी प्रॉब्लम्स हुई। पहले तो मैथमेटिक्स मेरी अच्छी थी पहले से, तो मैंने सोचा कि मैथमेटिक्स में ज्यादा अच्छे से प्रैक्टिस किया जाए। मैं क्या कर रहा था, मैं सारे चैप्टर्स कंप्लीट करने के पीछे पड़ा हुआ था मैथमेटिक्स में। मुझे लगा कि बिगेस्ट मोटिवेशन मेरा स्केचिंग था, मैं स्केचिंग काफी खराब था, वो मेरा बिगेस्ट मोटिवेशन था कि मैथ्स के सारे चैप्टर कंप्लीट करके जाना, एटलीस्ट एक सेक्टर तो अपना कंफर्म हो जाएगा। तो वो सबसे बिगेस्ट मिस्टेक था, क्योंकि इन टाइम तक सारे चैप्टर्स करना पॉसिबल बिल्कुल नहीं है। चैप्टर्स आप सारे कर नहीं सकते, कर भी लेंगे तो फिर याद नहीं रहेगा, वो इतने सारे फॉर्मूले याद नहीं रहेगा। मैथमेटिक्स एंड सेकेंड प्रॉब्लम मुझे स्केचिंग में हुआ। तो स्केचिंग में सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या था कि मेरी स्केचिंग मुझे पोर्ट्रेट बनाने में 1.5 घंटे लगती थी, काफी टाइम लगता था, 1.5 घंटे मैं एक पोर्ट्रेट बनाता था, मैं वो आधे घंटे में ला नहीं पा रहा था। मैंने धीरे धीरे उसे 1 घंटे किया, 45 मिनट किया, 45 मिनट किया, फिर मैं कम करते करते आधे घंटे में हुआ भी नहीं, एक्चुअली 40 मिनट मुझे अभी भी लगता है पोर्ट्रेट वगैरह करने में। और तीसरा सबसे बड़ा रिग्रेट है वो कि वो फर्स्ट अटेम्प्ट था ना जे का, उसमें मैथमेटिक्स के क्वेश्चन काफी अच्छे थे, इजी थे कंपैरेटिवली, मैंने उसे हल्का लिया, मैंने सोचा कि सेकंड अटेम्प्ट तो है ही, देख लिया जाएगा क्या होगा। लेकिन सेकंड अटेम्प्ट में मैथ्स से क्वेश्चन हुआ था उधर, तो मुझे लगा कि नहीं करना चाहिए था, लेकिन ठीक है हो गया, मैथ्स तो ठीक था। एक पॉइंट ऑफ टाइम में बस ये हुआ था कि सब कुछ ना, आई थिंक हर स्टूडेंट की लाइफ में एक पॉइंट आता है जब एक आप ब्रेकडाउन स्टेज पे पहुंच जाते हो, जब सब कुछ कलेक्ट हो गया, ये कि अरे चारों टाइप ऑफ ड्राइंग्स प्रैक्टिस करनी, कुछ भी ड्राइंग उठ के आ सकती है,
फिर है कि पूरी मैच करनी है, अभी तो मेरे से 2-3 क्वेश्चन मॉक टेस्ट में भी नहीं हुए, ये बहुत डर लगता है, एप्टीट्यूड का सारा कवर नहीं हुआ। तो उस टाइम पे एक रोड मैप बनाओ, बैठो, स्ट्रेस को लोअर डाउन करो, एक रोड मैप बनाओ कि इतने दिन में मुझे इतना करना है, तो आज के दिन मुझे कितना कम्प्लीट करना है, और उस पर लगो। स्मार्ट वर्क और हार्ड वर्क का एक कॉम्बिनेशन बैठाओ, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। हार्ड वर्क करना साथ साथ बहुत इंपॉर्टेंट है, और स्मार्ट वर्क में ये सोचना कि बाकी लोग कहाँ मार्क्स नहीं ला पाएंगे जहां मैं ला पाऊँ, और उस पर मेहनत करके उसको ले आना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बैठ के बस ज्यादा मेहनत करने एक सोल्यूशन है, एक ब्रेकडाउन स्टेज सबकी आती है, उस पे रिकवर करना पड़ता है, वो फिर हो जाता है। मैम मुझे ये बोलना है कि एक्चुअली मैंने जो किया था, मेरे पास बहुत ही लिमिटेड टाइम था जब मैंने इसको दोबारा स्टार्ट किया, जब मैंने सोचा कि ओके दोबारा स्टार्ट करते हैं, एक चांस फिर से लेते हैं। एंड मैं उस टाइम पे बहुत डिमोटिवेटेड थी, क्योंकि मैं पिछली बार फेल हो चुकी थी। एक बार जब आप मेन एग्जाम दे देते हो, तो आप जब फेल हो जाते हो तो बहुत एक डिमोटिवेशन होता है, एक ऐसा होता है कि मैं मतलब कहीं पे भी लगने को तैयार थी कि मुझे कोई भी कॉलेज मिल जाए, मैं किसी आर्किटेक्ट के अंदर लगकर काम सीखना शुरू कर दूं। तो मैं उस स्टेज पे पहुंच गई थी। एंड फिर मुझे मम्मी ने बोला कि तुम्हारे पास कोई और ऑप्शन है क्या? तो मैंने बोला हाँ, मैं दोबारा एग्जाम दे सकती हूँ। तो वो बोले कि दो। एंड मेरे अकॉर्डिंग सबसे बेस्ट चीज जो है वो हार्डवर्क, स्मार्ट वर्क, ये सब चीजें सेकेंडरी हैं। आपकी प्लानिंग, आपकी स्टडीज, ये सब चीजें सेकेंडरी है। सबसे इम्पोर्टेंट है आपका माइंडसेट। आपको करना है तो आप करोगे, नहीं करना है बहाने ढूंढने हैं, मैथ्स डिफिकल्ट है, ड्राइंग डिफिकल्ट है, मैं ऑनलाइन पढ़ता हूँ, तो ये सब एक्सक्यूजेज है। जब आप एक्सक्यूज को छोड़ देते हो कि अगर आपने, मैंने कहा यार ये तो करना ही है, मेरे पास ऑप्शन टू है ही नहीं, ऑप्शन डी खत्म कर दो अपना, तो आप कर जाओगे, चाहे जो भी सिचुएशन है आप कर जाओगे। आपको स्मार्ट वर्क भी तब समझ में आ जाएगा, आपको हार्ड वर्क भी आ जाएगा, आपकी ऑनलाइन की भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, आप सारी मटेरियल्स भी स्टडी कर लोगे, वास्ट नहीं रहेगा, कुछ भी वास्ट नहीं रहेगा आपके लिए, एक ड्रीम बन जाता है उस चीज को। तो जब आप पढ़ रहे हो तो उसको अपना ड्रीम बना के पढ़ो, ये मत सोच के पढ़ो कि हाँ मुझे कोई एग्जाम देना है, मुझे उसको क्रैक करना है, ये सोचो कि अगर ये नहीं तो फिर क्या। ठीक है, तो अगर माइंडसेट है, दैट्स द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, उसको करो, माइंडसेट बनाओ कि हाँ यार दिस इज द थिंग, बस यही करना है मुझे, तब आपका हो जाएगा और बहुत अच्छे तरीके से क्लियर होगा। इवन कि जब रिजल्ट आने वाला था, तो मैंने एक दो दिन पहले मैं मम्मी को बोल रही थी कि यार मम्मी इस बार हो जाए, 95 आ जाए, 98 आ जाए, कहीं मिल जाए, बस सीट मिल जाए गवर्नमेंट कॉलेज में। तो जब मैंने रिजल्ट देखा तो इट वॉज अनएक्सपेक्टेड, कम्प्लीटली अनएक्सपेक्टेड, सिर्फ इस वजह से क्योंकि मैं नर्वस भी थी, मैं सीरियस थी इस चीज को लेकर, इसीलिए हुआ। माइंड सेट का गेम है, आप अपने आपको ये मत सोचो, एक्सक्यूजेस बंद कर दो बस कि मैथ्स डिफिकल्ट है, एक्सक्यूज है, मैथ्स डिफिकल्ट नहीं है, हमने किया है आप भी कर सकते हो, ड्राइंग डिफिकल्ट है, ड्राइंग डिफिकल्ट नहीं है, हमने किया है, हम कर रहे हैं ना, हमने किया है तो आप भी कर सकते हो उस चीज को। तो एक माइंडसेट का बहुत बड़ा गेम है ये। मैं ऐसे ऐसे से एक चीज ऐसी बतानी है, कोई भी एक चीज तुम सोच लो जो तुम्हें लगी कि यार मतलब इस ये चीज स्पेशल है और ये चीज याद रहेगी। और ये भी बताना कि आगे जो स्टूडेंट्स आने वाले हैं उनके लिए तुम्हें एक कोई छोटी सी स्पेशल टिप अगर बतानी हो तो वो भी बता सकते हो। ठीक है मैम, एक्चुअली मेरे लिए ऑनलाइन एक्सपीरियंसेस, मैंने जो पहले भी क्लासेस ज्वाइन की थी वो बीटेक के लिए की थी, तो उसमें एक प्रॉब्लम रहती थी कि हम टीचर से डायरेक्टली कनेक्ट नहीं हो पाते, तो कोई और ही हेल्पर जो हमारी हेल्प कर रहा होता है, और वो भी कभी कभी रिस्पॉन्स करता है। तो आपकी टीम का रिस्पॉन्स बहुत अच्छा था, टीचर्स का, पर्सनली आपका रिस्पॉन्स बहुत अच्छा था। एंड जब भी हम लोग कोई मैसेज करते थे, क्योंकि उस टाइम पे क्या था, वो लास्ट का टाइम था जब मैंने ज्वाइन किया था, उस टाइम पे हमें सच में सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी कि टीचर्स इमीडिएटली हमें बताएं कि हम क्या कर सकते हैं उस टाइम पे। तो वो चीज़ बहुत अच्छी थी जब हम टीचर्स के साथ खुद कनेक्ट कर सकते हैं ऑन व्हाट्सएप। ठीक है, तो ये मेरा बेस्ट पार्ट था, जब हम खुद पर्सनली टीचर्स के साथ डिस्कस कर सकते हैं वन ऑन वन। डाउट सेशंस जो आप रेगुलरली लेते थे, तो उसने मेरे को बहुत हेल्प किया। ड्राइंग में मैंने जो आते थे डाउट सेशंस में, उसमें मैंने ज़्यादा पढ़ाई की, क्योंकि आपने बाकी बच्चों की जब गलती ऑन स्क्रीन आपने इंडिकेट की ग्रुप में, तो वो मुझे काफ़ी हेल्प किया उस चीज़ में। एंड सिमिलरली टेस्ट भी बहुत अच्छे थे, टेस्ट तो मतलब सीरियसली मैं टेस्ट की तो बहुत थैंकफुल हूँ, वो मेरे जो 4 मार्क्स उसने बचाए थे उसके लिए, कि एक एक मार्क्स से बहुत फ़र्क पड़ता है। एंड ये चीज़ें थी। एंड एक टिप जो मैं सबको बताना चाहूँगी, माइंड में ये सेट मत करो कि टॉपर टॉपर होता है, नहीं, टॉपर जीरो से स्टार्ट करता है, मैंने जीरो से स्टार्ट किया था। एंड आप जब टीचर्स पे सही गाइडेंस के साथ सपोर्ट लेते हो, आप उन चीज़ों का सपोर्ट लेते हो, आपको मिलती है गाइडेंस मिलती है, और एक आपका जब डिटर्मिनेशन हो जाती है कि हाँ यही करना है, तो टॉप करना कोई बड़ी बात नहीं है, आप कर सकते हो, आप अच्छे कॉलेजेस में जा सकते हो, अपने मनपसंद कॉलेजेस में जा सकते हो। तो
प्री सेट प्री जज मत करना किसी भी चीज को, ना तो ड्रॉइंग को, ना एप्टीट्यूड को, ना ही मैथ्स, किसी भी चीज को प्री जज मत करो, ट्राई करो फिर करो। ये नहीं कि किसी ने बोल दिया कि ये डिफिकल्ट है, तो डिफिकल्ट नहीं हो सकता, तुम्हारे लिए हो सकता है वो चेंज हो कुछ, ठीक है। तो हाँ, ये बातें हैं जो ध्यान में रखने वाली है हर किसी। हमें को तीन चीजें डेफिनेटली याद रहेंगी, आप तीनों की स्किल्स, आप टीचर्स की स्किल्स, लाइव क्लासेस और कॉन्टेंट। तो जो आप लोगों की स्किल्स है, फर्स्टली लाइव क्लासेस में बहुत मजा आता था आपका ना, प्रेपरेशन के दौरान आपका मन करना चाहिए क्लास में आने का, रोज लिंक ढूंढने का कि अच्छा लिंक आ गया, चलो चलो क्लास में चलते हैं, ठीक है। रोज जो मैम सिखा रही है उसको सीखने का सुनने का मन करना चाहिए, पढ़ाने का स्टाइल बहुत मैटर करता है। और एक दोस्त वाला बॉन्ड बन जाना चाहिए कि अगर आपने छुट्टी ले ली, अगले दिन मैम पूछ रही है क्यों नहीं आए, तो ना डर ना लगे कुछ बताने में, आराम से रीजन बता पाओ, कॉन्वर्सेट कर पाओ, बस बेसिकली ये बात होती है। दूसरी बात ये होती है कि आप तीनों में ना बहुत यूनिक स्किल्स है, जैसे आपकी ना मुझे सबसे बेस्ट के लिए लगी थी कि पर्सपेक्टिव ड्राइंग में क्या चीज आपको डिफरेंट बना सकती है। सब बच्चे ऐसा पेड़ बनाएंगे ऐसा पेड़ बनाएंगे, लेकिन आपने फिगरेटिव पेड़ बनाना सिखाया, अलग स्केचिंग करना बेसिकली। और अरंजी सर ना बड़ा, अरंजी सर बहुत मतलब शुरू से ना मतलब अपने भाई की तरह पढ़ा रहे हैं, उनका ये नहीं कि अच्छा मैं टीचर हूँ तुम पढ़ो पढ़ो, नहीं, आप उनसे कुछ पूछोगे ना वो 10 बार समझाएंगे। टीचर्स बोलते हैं समझा लो, कितनी बार पूछ लो कि वो डांट देते हैं, लेकिन अरंजी सर एक्चुअली 100 बार समझाएंगे। और अश्वेरा मैम बहुत अच्छी थी, उनका हिस्ट्री पढ़ाने का तरीका बहुत अच्छा था और उनको खुद नॉलेज बहुत है, ऑब्वियसली वो आर्किटेक्ट वाला पॉइंट बहुत अच्छा था, खुद नॉलेज बहुत होने की वजह से ना आप नॉलेज को बहुत ट्रांसफर कर पाते हो बच्चों को, और वो एक्चुअली स्टूडेंट्स पे ट्रांसफर होती है और हम एग्जाम में वो दिखा पाते हैं। तो वो टीचर्स में नॉलेज होना और स्किल्स ट्रांसफर करने की एबिलिटी बहुत मैटर करती है। और तीसरा कॉन्टेंट बहुत बहुत हेल्पफुल था, नोट्स पहले मैंने बोला था बहुत स्ट्रक्चर्ड थे, उनमें बहुत नेसेसरी इन्फॉर्मेशन थी, रैंडम नहीं थी, बहुत स्ट्रक्चर्ड थी, मैंने उनको प्लान किया था। टेस्ट डेली आते थे, डेली टेस्ट आते थे, तो उनको करने का प्रेशर भी रहता था कि अच्छे टेस्ट कर लो, एक अचीवमेंट भी लगती थी। और दूसरी बात है ड्राइंग बुक्स, आपने एक बुक बनाई थी जिसमें अगर आप वो सारी बुक के सारे स्केचेस बना लोगे तो एग्जाम में उससे सिमिलर ही आएगा, अगर आपने वो सारे बना लिए तो एग्जाम में जो आएगा आपको पता होगा मुझे क्या क्या बनाना है, तो कॉन्टेंट बहुत स्ट्रक्चर्ड था। मैम मुझे तो पहली बात तो सारे जो फैकल्टी मेंबर्स हैं मैम एसएससीसी के, उनका जो टीचिंग करने का जो तरीका है मुझे वो बहुत पसंद आया मैम। जो आपने अनंजय सर वाली बात बोली कि उनके पास खाना खाने के लिए भी टाइम नहीं होता, तो वो तो मुझे लगता है सही ही होगा, क्योंकि मैं ही उनको इतने सारे डाउट्स भेजता था, सर इसमें डाउट है, इसमें डाउट है, एंड डेफिनेटली जब भी डाउट्स भेजते थे मैम तो विद इन 5 मिनट्स वो आंसर करते थे। ऐसा कभी नहीं होता था कि अरे एक दिन हो गया अनंजय सर ने मैसेज देखा तक नहीं, और ऐसा तो कभी होता ही नहीं था। सो वो हमेशा डाउट सॉल्व करते थे हमारे, क्लासेस में हो या फिर घर पे हो, कभी भी हो। मैंने तो उनको रात में 11 बजे भी मैसेज किया था मैम, उन्होंने तब भी मेरा डाउट सॉल्व किया था। और दूसरी बात मैम, एक ऐश्वर्या मैम का मैं बोलना चाहूँगा, उन्होंने हमारे लिए मैम आर्किटेक्ट्स और शायद से कुछ हिस्ट्री का पार्ट लिया था। सो फेमस आर्किटेक्ट्स ये सब्जेक्ट उन्होंने इतना अच्छे से सिखाया था मैम, और उनकी जो टीचिंग करने की स्टाइल थी, लाइक पहले दिन वो जो सिखाती थी, दूसरे दिन भले ही आधा घंटा हो जाए वो पहले दिन वाला पोर्शन रिवाइज करवाती थी और फिर नेक्स्ट पोर्शन पे जाती थी, और ये ऐसा हर हफ्ते के लिए कंटिन्यू होता था मैम। लाइक अभी 5 दिन हो गए, सो पूरे 5 दिन का जो भी हम सीख चुके हैं, सो वो पहले 1 घंटे में, भले क्लास 1.5-2 घंटे चले, तो पहले वो 1 घंटे में वो पूरा रिवाइज करवाएगी और फिर उसके बाद वो आगे का सिखाएंगे। सो वो मुझे बात बहुत अच्छी लगी मैम कि फ्रीक्वेंट, मतलब हमें खुद को रिवीजन करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती, जो भी हम क्लास में पढ़ते थे वही हमारा रिवाइज भी हो जाता, फिर हम नई चीज़ें भी पढ़ते थे। सो मुझे वो बहुत अच्छा लगा मैम। मुझे जो सारे टीचर्स की जो टेक्निक्स थी सिखाने की वो बहुत अच्छी लगी, बट जो आपने ड्राइंग सिखाया था, मतलब बहुत लोगों को होता है कि नोज ड्रॉ करने नहीं आता है, लिप्स ड्रॉ करने नहीं आते, आईज ड्रॉ करने नहीं आते, मुझे भी बहुत दिक्कत होती है, मतलब मेरा ड्राइंग ठीक है बट मुझे भी दिक्कत होती थी कि मैं कैसे ड्रॉ करूँ। जब आपने वो टेक्निक सिखाई कि नोज के लिए 3 सर्कल्स ड्रॉ करने और मतलब कैसे करना है, तो वो टेक्निक्स मुझे बहुत अच्छी लगी। और जब आप हमें होमवर्क देते थे या मतलब ये पोर्ट्रेट बना के लाओ ऐसे, तो आप उसके बाद में जो हम आपको सेंड करते थे तो हमारा ग्रुप डिस्कशन होता था, तो उस ग्रुप डिस्कशन का ये फायदा होता था कि हमें दूसरों की मिस्टेक समझ में आती थी, मतलब नहीं अगर ऐसे ड्रॉ करेंगे तो गलत हो जाएगा, मतलब नहीं क्या कि दूसरों के मिस्टेक से ही हमें सीखने को मिलता था, मतलब ऐसे नहीं है कि जो मतलब
हर गलती हम खुद ही सीख हर गलती हम खुद ही करेंगे और खुद ही सीखेंगे। दूसरों के गलती से भी सीखना बहुत अच्छी चीज होती है। मतलब वो मुझे बहुत अच्छा लगा कि ग्रुप डिस्कशन होता था और उसमें बहुत ज्यादा जो मिस्टेक होती थी वो वहीं पे ही क्लियर हो जाती थी। और मुझे दूसरी बात होगी तो वो रिस्पॉन्स, मतलब सैक इंस्टीट्यूट मतलब बेस्ट ही है। हमेशा मैं जब भी डाउट पूछती थी, जब भी कभी भी कॉल करती थी सर को, वो हमेशा रेडी थे। मतलब ऐसे नहीं कि कभी मैंने कॉल किया और उन्होंने रिसीव नहीं किया, ऐसे कभी हुआ नहीं है। और अगर ऐसे हुआ तो भी वो रिटर्न कॉल मुझे करते थे तो वो रिस्पॉन्स, मतलब बाकी इंस्टीट्यूट में होता है कि टीचर बहुत बिजी होते हैं और स्टूडेंट के लिए टाइम नहीं मिलता, तो नहीं क्या मतलब वन साइड इंटरेक्शन होता है, मतलब स्टूडेंट से बात नहीं होती हो पाती, तो वो मुझे ऐसे कुछ लगा नहीं। रिस्पॉन्स बहुत अच्छा था सैक इंस्टीट्यूट का। और आपकी ड्राइंग की टेक्निक्स भी बहुत अच्छी थी और ऐश्वर्या मैम की जो हिस्ट्री पढ़ाने की टेक्निक थी वो भी बहुत अच्छी थी, और जो अनंजय सर भी पढ़ाते जो 2D 3D विजुअलाइजेशन करना पड़ता था जो क्वेश्चंस में, वो सर मतलब 3D में दिखाते थे तो वो समझने में बहुत अच्छा लगता था, तो अच्छा ही लगा वो सब कुछ। मैम अगर मैं पर्सनली बात करूँ तो मुझे 3 चीजें काफी पसंद आई। पहले तो मुझे कभी भी मटेरियल के लिए कहीं बाहर नहीं जाना पड़ा या कहीं बाहर भटकना नहीं पड़ा किसी वेबसाइट पे, क्योंकि इतनी सारे मटेरियल अपलोडेड है मुझे तो वही बहुत ज्यादा लगती थी। इतना ही कर लूँ मैं, बस इसका 1/3 भी कर लूँ तो हो जाएगा। मटेरियल को लेकर मुझे कोई कहीं भी भटकना नहीं पड़ा। दूसरी बात की यहाँ पे आर्किटेक्ट्स पढ़ाते हैं तो काफी अच्छा लगता है कि वो था फ्यूचर की बातें भी बताते हैं, कॉलेज भी ये होगा या जब डिटेल नॉलेज होता है बीम स्ट्रक्चर्स के बारे में वो फिर वो आर्किटेक्ट से ही पता लग सकता है, और तो क्योंकि डिजाइन का फैकल्टी मेम्बर तो कोई बता भी नहीं सकता है। और थर्ड उनकी यहाँ के लोग काफी सॉफ्ट स्पोकन है, जैसे अनंजय सर, आप जेक सर काफी सॉफ्ट स्पोकन है। जनरली वो अनंजय सर का काफी अच्छा विजुअलाइजेशन सिखाते हैं, वो 3D मॉडल दिखाते हैं स्केचअप पे जो हमें आगे करना है कुछ, तो फैसिनेटिंग लगता है देख के। और खासकर ऐश्वर्या मैम, वो उन्होंने तो बहुत ही मेहनत की, उनकी मेहनत तो हम लोग को दिखते ही थी। मतलब एक बार रिविजन नहीं, दो बार नहीं, मल्टीपल्स रिविजन चलते थे, पता नहीं उन्होंने कितना फर्स्ट अटेम्प्ट में भी रिविजन करवाया था, सेकेंड अटेम्प्ट में फिर से सारी चीज़ों को रिविजन करवाया था। तो ये तो बेस्ट डिसीजन है जो मैं कह सकता हूँ जो अभी तक मैंने लिया है। बाकी छोटी मैम थैंक यू, बहुत ज़्यादा बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन था आपका, बहुत ज़्यादा बड़ा। एग्जाम को क्रैक करने के लिए सबसे पहली चीज़ तो सपोर्ट ही चाहिए होती है, बताने को चाहिए होता है कि करना क्या है, तो वो सारा ही आपसे ही आया है और कहीं से नहीं आया क्योंकि रिसोर्सेज बहुत कम है। तो एक रिसोर्स मिला वो पहली बार में इतना अच्छा मिला कि बहुत नॉर्मल अमाउंट ऑफ सपोर्ट मिला, तो उसी से हो पाया और कुछ नहीं कर पाता ये क्रैक। Thank you so much guys for watching this video. I hope that you enjoyed the video, and if you like the video please don't forget to subscribe to the channel and press the bell icon so that you get the notifications of all our latest updates and all our latest videos. Now in case that you are willing to join Sketch School of Art and Creativity, where you are having the highest chance to become the next JBR or NATA topper, if you are willing to join then you can visit our website which is www.ssacinstitute.in, and when you will open the website basically all the information is already over there, but when you will open our website on the very front page you will get a button which is book a free demo class. So if you will click on that button you can register yourself for a free demo class, and that will allow you to see and judge that how we are teaching our students, why our results are record breaking, and what are the things that you should do in your preparation journey for architecture entrance examinations. And also if you directly want to contact us then you can simply WhatsApp us or call us on 888-2908-615, and this will actually change your life probably, because this is what a lot of students have told me, that you know we were first skeptical that whether we should join or whether we should not join, but of course like almost 1/3 students have become the topper, so I'm really proud of all the students, and I would like to congratulate all the students once again who have become the toppers of the NATA and JBI examinations, and I really wish a very successful life for all of them. And if you want to be, you know, in their shoes almost in the next year for 2024, don't forget to contact us. You can contact us through our website
WhatsApp call, anything is fine. You are just one message, one call, one registration away from you. So do that fast and let's meet in our next video. Bye-bye.